अगर आप भी रियाद में रहते हो, ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है, क्योंकि दोस्तों रियाद के अंदर एक ऐसी दुकान पे मैं लेकर के आपको चलता हूँ जहाँ पर आपको कोई भी गाड़ी आपकी हो, कार हो, उसको आपको स्पीड लॉक करा सकते हैं। जैसे आप कहीं पर जाते हो तो वहाँ पर ज़्यादा ही लंबा आपको जाना पड़ता है, तो वहाँ पर आपको क्या है, स्पीड लॉक की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने यहाँ पर भी एक स्पीड लॉक लगवाया आज। चलिए दोस्तों, लेकर के चलता हूँ उस दुकान के ऊपर में जहाँ पर आपको स्पीड लॉक लगाना है, क्योंकि बहुत ही सस्ता यहाँ पर लग जाता है। और पूरा वीडियो देखिएगा और समझिएगा यहाँ पर क्या क्या करना पड़ता है। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ दुकान के ऊपर में। दुकान के ऊपर में आने के बाद दोस्तों मैंने जो ये यमनी थे, यमनियों से बात करी। बात करने के बाद यहाँ पर बहुत ही सस्ते में यहाँ पर मैंने जो है इनको काम करने के स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पर सबसे पहले बात यह है कि दुकान का जो लोकेशन है यहाँ पर मैं आपको जो दूँगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, वहाँ पर से जाकर के आप डिस्क्रिप्शन में लोकेशन पे पहुँच सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पर इनका मोबाइल नंबर भी स्क्रीन के ऊपर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आकर के इस मोबाइल नंबर से कॉल कर सकते हैं, लोकेशन मंगा सकते हैं, ठीक है। और ये छोटा सा एक अपना एक बटन के जैसा लगाते हैं स्पीड लॉक अनलॉक करने के लिए, और बहुत ही अच्छा वर्क किया। बाद में हमने चेक किया था तो बहुत अच्छे काम किया, और वर्क भी बहुत अच्छा कर रहा है, और पैसे भी बहुत ही अच्छे मुनासिब तरीके से लिए, क्योंकि इन्होंने ज़्यादा पैसे नहीं लिए और काम भी अच्छे तरीके से किया। तो पूरा वीडियो देखिएगा इंशाल्लाह। वीडियो भी पसंद आए तो लाइक करना है, और चैनल पर अगर पहली बार है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और नंबर या किसी चीज़ की प्रॉब्लम है तो वो मुझे बता सकते हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपको मोबाइल नंबर भी दे दूँगा, ठीक है। मोबाइल नंबर तो आपको ऊपर में लोकेशन भी दे दूँगा। जो भी आपको ज़रूरत है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या किसी भी तरीके से मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखिए इंशाल्लाह समझिएगा। अगर खुद से लगाने का आपको एक्सपीरियंस है तो आप लगा भी सकते हैं खुद से, ठीक है। तो चलिए वीडियो को देखते रहिए और समझिएगा कैसे काम कर रहे हैं। Inshallah, kung saan makati, duduk. Pati duduk. Kasi sige kami makarara. Yun yun. La, nang terjawal, parin lukok sura, men lokasan, men muka. Kap tadi kalau. Siara isa siara. Hello. Hello sing gadilo dal. Gadilo mo gali si. Gadilo. Gadilo si kawan. Gas. Nah, kana lah. Yang mau jago.
في مشكله أنا عندنا نجمة آفان ركب مثبتة سرعة وكالة هيلوكسات تويوتا بشكل مثبت وكالة كلم المكان على فيش وكالة تمديد الكمبيوتر كليبس نفس الكليبس ما في تجريح ما في تلعيب ومثبتة وكالة 100% مع التمديد وشغال موقع المحل الرياض المجمع الوسط التجاري نجمة آفان ورا البيك تماما. नजरब بعدين देख रहा टांग कहाँ रखी टांग इसकी टांग देख गाड़ी की स्पीड देख अब नारी नीचे को भी टांग देख कहाँ है टांग गुरु की बोर्ड लगा दे नीचे अब ना हिल लो नुकरा तो 1000 किलोमीटर हो 10 घंटे में वही